ओ नो, ये है ऑटो कार। ऑटो गाड़ी मिल गई बच्चों। ऑटो गाड़ी को इधर रख दीजिए। 1 2 3। गुड मॉर्निंग बच्चों। तो देख सकते हो आप जेसीबी गाड़ी है यहाँ पे। इधर बहुत सारी पेड़ है और ये क्या बालू है। तो चलो बच्चों जेसीबी को आगे ले जाके खुदाई करते हैं, देखते हैं क्या क्या मिलेगा हम लोगों को। हुई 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 ये क्या, यहाँ लगता है कुछ है। जेसीबी खुदाई करो, जेसीबी क्या मिलता है देखते हैं। ये क्या, जेसीबी खोद रही है, जेसीबी को कुछ मिला है। ये क्या, जेसीबी ने खोद लिया। अब जल्दी से निकालो क्या है जेसीबी। ये क्या, बोट को अब बाहर निकालेंगे बच्चों। जेसीबी ने बोट खोज के निकाला है। ये क्या, बहुत ही खूबसूरत बोट है। बोट को साइड में रख दिए। अब और आगे चलो, जेसीबी खोदो क्या मिलता है जेसीबी। ओ नो, जेसीबी खोद रहा है। बोट अभी खोज के निकाला है, देखते हैं क्या निकालता है। और चलो खोजो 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 जेसीबी। ओ नो, ये क्या मिला जेसीबी को। देखो बच्चों, बाइक, बहुत ही सुंदर बाइक है बच्चों। इसको भी इधर रख दो बोट के बगल में। और खोदो जेसीबी और खोजो क्या क्या मिलता है देखो। ओ नो, जेसीबी खोद रहा है धीरे धीरे। ये क्या, जेसीबी को फिर से कुछ मिला। ये क्या है देखते हैं बच्चों। ओ नो, ये है ऑटो कार। ऑटो गाड़ी मिल गई बच्चों। ऑटो गाड़ी को इधर रख दीजिए। 1 2 3। और खोदो जेसीबी, कम ऑन जेसीबी, खोदो खोदो क्या मिलता है जेसीबी बताओ बच्चों को। बच्चों देखते रहो वीडियो, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। एक क्या, कुछ मिल गया जेसीबी। खोदो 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 जेसीबी। ये क्या, बहुत ही बड़ी गाड़ी लग रही है। तो जेसीबी ने बहुत बड़ी गाड़ी को खोद के निकाल दिया। ये क्या, ओ नो, बहुत बड़ी गाड़ी है। ये क्या, बस गाड़ी। ओ नो, बालू निकल रहा। ओ क्या, बस गाड़ी में शेर निकला है। शेर पिंजरे में कैद है बच्चों। चलो इसको भी साइड में रख दो। 1 2 3। और खोदते हैं बच्चों, देखते हैं क्या मिलता है। फिर से कुछ मिल रहा है, लग रहा है फिर से कुछ मिल रहा है। क्या, एक क्या, खोदो खोदो जेसीबी, कम ऑन। चलो जेसीबी को हेल्प करने के लिए ऑटो को भेजते हैं ताकि बालू लेके आएगा। ऑटो में बालू भरो। ओ नो, बालू बहुत ज्यादा है। ऑटो बालू लेके भर गया बालू। ऑटो बाहर लेके जा रही है बालू को। बालू यहाँ डंप करेंगे, फिर से ऑटो जाएगी। देखते हैं क्या मिलेगा खोदने के बाद, क्योंकि मिट्टी बहुत निकल रही है यहाँ पे। चलो ऑटो अपना काम करो, बालू भराओ तुम। चलो ऑटो में बालू भरा रहा है, कुछ निकल रहा है बच्चों। देख सकते हो बच्चों, कुछ निकल रहा है। चलो ऑटो फिर से फुल हो गई। ऑटो को डंप एरिया में लाएंगे, डंप करेंगे। चलो ऑटो, तुम्हारा काम खत्म हो गया, तुम यहाँ पे खड़े हो जाओ। ये क्या, कुछ तो मिला है जेसीबी को बच्चों, कुछ मिला। ओ क्या, ओ नो, जेसीबी ने उठा दिया, निकाल दिया, बाहर की ओर ला रहा है जेसीबी। ये क्या, बहुत सुंदर पीली कार निकली है बच्चों। ये देख सकते बच्चों, पीली कार। ओ नो, ये तो मारुति वैगन 600G है बच्चों। बहुत ही सुंदर कार है ये, येलो कलर में। नंबर देख सकते हो, स्विफ्ट डिजायर, मारुति सुजुकी स्विफ्ट डिजायर, WB नंबर S7878। नंबर किसकी कार है बच्चों, तो आप डिस्क्रिप्शन में देखना बच्चों। देखते हैं आगे क्या मिलता है। और खोदो जेसीबी, कम ऑन। खोदो जेसीबी, कम ऑन। बच्चों देखते रहो वीडियो को, जेसीबी क्या निकालते हैं खोद के। ये क्या, इतनी सारी कार निकाल चुकी है बच्चों। देख सकते हो, ये येलो कार, पीली कार, ब्लू कार, ये बाइक। ये क्या, ऑटो भी निकाल चुकी है। अब देखते हैं क्या निकालती है जेसीबी। कम ऑन जेसीबी, कम ऑन, यू कैन डू इट। कम ऑन जेसीबी, कम ऑन। खोद के निकालो,
यस, ये क्या निकला है फिर से कुछ? क्या है इसमें? ओ नो, ये तो डक है, बत्तख। बत्तख को जेसीबी ने निकाल लिया बाहर। ये क्या, बत्तख जिंदा है या मर गया? चलो हम चेक करते हैं। ओ नो, बहुत ही सुंदर है। हाँ, बोल रहा है, देख सकते हैं बच्चों। पौ पौ, ये तो जिंदा है। इसको हम रख देंगे शेर गाड़ी के ऊपर। ओ नो बच्चों, जेसीबी ने इतनी सारी गाड़ी को खोद के निकाला। थैंक यू जेसीबी। हम जेसीबी को थैंक यू करेंगे। कम ऑन, थैंक यू बच्चों। से जेसीबी टू थैंक यू जेसीबी। जेसीबी को इधर रख देंगे। इतनी सारी गाड़ी देख सकते हो बच्चों आप, कितनी खूबसूरत लग रही है बच्चों। तो आप वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें। बच्चों वीडियो को लाइक करें बच्चों।